आप लोगों ने ऐसा लालची पक्षी कभी नहीं देखा होगा। दरअसल ये जो भी अपने सामने को देखता है उसे वो खाने की कोशिश करता है। जैसे उसने अभी अपने चोंच में बतख का बच्चा पकड़ रखा है। दरअसल यह पेलिकन जो नॉर्मली मछलियों को ही खाता है, लेकिन जब उसे ज़्यादा भूख लगती है तो वो अपने सामने जो भी चीज़ दिखती है उसे वो खाने की कोशिश करता है। आप इस वीडियो में देख ही सकते हो कि वो एक बच्चे को खाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन हद तो तब हो गई जब इसने एक जिराफ को खाने की कोशिश की। आपको ये क्या लगा, इसका मजाक है कि यह सही में खाने की कोशिश कर रहा था?